अस्सलाम वालेकुम साथियों, यहाँ पर मैं आज आपके सामने एक नई रेमेडी के साथ हाजिर हूँ। इस रेमेडी में हम बात करेंगे खांसी के मुतालिक। जैसा कि सर्दियों का सीज़न चल रहा है, सर्दियाँ आते ही नज़ला ज़ुकाम और खांसी जो है ये लाजिम हो जाती हैं। तो इनसे बचाव के लिए बाज़ार से जो है मुख्तलिफ़ किस्म के सिरप लाई जाती हैं, टैबलेट लाई जाती हैं, लेकिन खांसी जो है वो जो है जान नहीं छोड़ती। तो इसके लिए बड़ी आसान सी होम रेमेडी है। इसके इस्तेमाल से आप अपनी कफ जो है उसको दूर कर सकते हैं। तो इसके लिए आप क्या करें कि न्याज़बो के पत्ते ले लें 6 अदद, और एक लौंग ले लें, अदरक ले लें, उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लें, और तकरीबन छोटे छोटे 3 से 4 टुकड़े ले लें उसके। काली मिर्च का पाउडर ले लें चुटकी भर। अब आपने क्या करना है, 1 गिलास पानी लें और इन तमाम चीज़ों को किसी बर्तन में डालकर चूल्हे पर रख दें और उबलने दें। और कोशिश करें कि फ्लेम जो है आपके चूल्हे का वो मीडियम पे ही हो। जब पानी आधा रह जाए तो इसे चूल्हे से उतार लें और ठंडा होने दें। जब ठंडा हो जाए तो छान कर पानी अलग कर लें। इस पानी को दिन में 1 बार पिएं। 3 से 4 दिन तक इसका मुसलसल इस्तेमाल करें तो आपकी खांसी जो है वो ऐसी होगी जैसे कभी आपको थी ही नहीं, यानी आपकी कफ जो है उसको टोटली जो है वो फिनिश कर देगी। लेकिन आपने याद रखना है कि इसको हर दफ़ा जितनी दफ़ा भी आपने पीना है, यानी दिन में जब भी आप पीने लगे तो इसको ताज़ा बनाए, ना कि एक दफ़ा बना के इसको सेव कर लें और उसी को गर्म करके पीते रहें। बल्कि जितनी दफ़ा आपने इस रेमेडी को यूज़ करना है उतनी दफ़ा इसको फ्रेश बनाएं और ताज़ा पिएं। जैसी भी आपको खांसी हो जाएगी वो बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। तो अगर किसी के साथ ये प्रॉब्लम है तो इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरी रेमेडी कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलिएगा। शुक्रिया।